हम खुदावंत के जिंदगी वर्ष कलाम में से आज की तलावत करेंगे और खुदावंत के नाम से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। खलूज की किताब उसका 20 पाप और उसकी 12 आए। तूने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र उस मुल्क में जो खुदावंत तेरा खुदा तुझे देता है दराज हो। पाकलम का बड़ा और सूरज जाना सबके लिए बरकत का वास हो। आमीन। आइए सब अपने सरों को झुकाएंगे, आंखों को बंद करेंगे और खुदावर की शुक्रगुजारी करेंगे। जिंदा चलानी बजुर्ग आसमानी खुदा, तेरे दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र अदा करते हैं आज के इस वक्त इस घड़ी के लिए खुदावर, जो तुमने हमारी जिंदगी में बख्श दी खुदावर, कि हम तेरे नाम को जला दे सके खुदावर और अपनी जिंदगी हमें अव्वल दर्जा तुझी को दे सके खुदावर, क्योंकि तू ही मुबारक खुदा है, तू पता है खुदावर। ऐ खुदावर पाक खुदावर, सारे इवेंट के लिए तेरे हुजूर से बरकत की दुआ करती हूँ खुदावंद। जबकि आज हम मदर्स डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं तो खुदावंद तो सभी को माओ को खुदावंद से तंदुरुस्ती अदा करना और एक खुदावंद माओ का साया हमारी जिंदगी पर हमेशा रहे खुदावंद। एक खुदावंद अपने कॉलेज YMCA के लिए भी तेरे हुजूर से बरकत चाहती हूँ और तमाम गेस्ट के लिए भी तेरे हुजूर से बरकत की दुआ करती हूँ खुदावंद। एक खुदावंद को छूना और बड़ी बरकत देना खुदावंद। ये दुआ मांगती हूँ तेरा ही बाबर का चला देंगे सुना देकर। Good morning to everyone. You are welcome to our program. I am Iram Nelson, Program Secretary of YMCA. I'm so happy to see you together here. I big thank to you each other present here for joining us program. We warmly welcome you to this special celebration as we gather here today to honor and appreciate the selfless and dedicated professional who play a vital role in our healthcare system. Yes, we are here to celebrate Nurses Day. Now we are also celebrate the Mother Days as well as. Mother is the beauty and the sunshine of life. She is greatest teacher we will ever have. She teaches us of love, forgiveness, perfection, creation, and fearlessness. Not only she carried us for 9 months, but also continue to support and love us regardless what we put her through to bring us up. Ladies and gentlemen, we are thankful to God who has bless all us with the wonderful blessing called mother. So today we all have together here to honor them. Now I would like to invite Sir Zulfikar. Please put hands together. Good morning, everyone. On the behalf of Lahore YMCA, do you hear me? Yes. All right. Meeting on the behalf of Lahore YMCA, I welcome here our distinguished, honorable, and esteemed guests, and guests in more adorable, most adorable, I guess, the dear students. Good morning, everyone. Listen, let me introduce myself basically. My name is Zulfikar Ali Awad. International English Language Testing System, and PE stands for Pearson Test of English, and I teach OET, a professional English test for doctors and nurses graduates, and I've been teaching for the last 22 years at the Lahore YMCA. Wishing very happy Mother's Day as well. Excuse me, once I was asked, Ali, how would you define this morning in my class? Guys, students were asking me, Ali, how to define, according to your point of view, what a mother is. What a mother is, guys, right? So, everybody has their own sentiments, feelings, but I'd like to share my feelings that I'm a mother. I think mother is a character, rather a tool that shapes you. That
navigates you guys, right? They usher you guys all feet of life right now. Am I right or wrong? Right? Alright. Luke is here. Guys, nobody can deny her sacrifices, affection, love, dedication, guys. Not only for her family, guys, even for children as well, right? Yeah? Look. Would you mind if I tell you a very interesting short story about you guys which transformed my life? When I was in school, I was very cheeky to my mom, right? But I was very friendly to my father. Because my father was very supple, but on the other side, my mom, she was very thick, very stiff. But that thing made me guys what? Very stiff to my mom, guys. What happened was, it was morning, I got a very tiny sore on the tip of my big toe. And listen, all the day I just ignored. In the evening, what happened? Oof, I had a nasty guys, stabbing pain in my sore, and I couldn't sleep all night. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Now I would like to call Sir John to share some words. आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब लोग हमारे साथ यहाँ पे आए और हमारे साथ आपने मदर्स डे और नर्सेस डे सेलिब्रेट किया. तो मैं दिल की गहराइयों से आप सब मेहमान गिरामी को वेलकम खुश आमदीद कहता हूँ. थैंक यू वेरी मच. मैं जो आप सबको आज नर्सिंग डे के हवाले से कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ. नर्सिंग डे जो है 12 मई का एक ख़ास दिन है जो कि इंटरनेशनली ये दिन मनाया जाता है. और इसकी रूह रवा जो थी वो मैडम फ्लोरेंस नाइटिंगेल थी जो कि 12 मई 1820 को लंदन में पैदा हुई. और वो एक बहुत ही अमीर घराने से ताल्लुक़ रखती थी और उनका नाम सोशल केयर में, वेलफेयर में, स्टैटिस्टिक्स में और नर्सिंग केयर की वो पायनियर हैं. इस हवाले से 12 मई जो है इंटरनेशनल नर्सिस डे हम मनाते हैं. और उन्होंने उनका किरदार ख़ास तौर पे उस वक्त सामने आया जब क्रीमियन वार थी. तो क्रीमियन वार में उन्होंने इंग्लैंड की तरफ से फौजियों की मरम्मती की, फर्स्ट एड दी और एक जदीद प्रोफेशन को रिकग्नाइज़ किया. वो घंटों जख्मी कैदियों की खिदमत करती और उनकी पर्सनल केयर करती और रात गए तक वो अपने मरीजों की खिदमत करती थी. इसीलिए उन्हें लेडी विद द लैंप का खिताब दिया गया. और इसके बाद उन्होंने 1860 में लंदन में पहला नर्सिंग स्कूल खोला और इसकी उनकी खिदमात के सिले में उनको ऑर्डर ऑफ द मेरिट उस वक्त की जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उन्होंने उनको अवॉर्ड किया. और उनकी पैदाइश के हवाले से ही हर साल हम लोग इंटरनेशनल नर्सिस डे मनाते हैं. वो एक अमीर तरीन खातून थी जिन्होंने अपनी उम्र नर्सिंग के शोबे के लिए वक्फ कर दी. ये कोई उनको ज़रूरत नहीं थी, वो अपनी खुदा की कॉलिंग थी उनके लिए कि वो इस खिदमत में आए. नाउ वी वेलकम टू आवर जनरल सेक्रेटरी अनंद सर क्रॉस. प्लीज पुट योर हैंड्स टुगेदर. Thank you very much. आप में से बहुत सारे लोग पहले भी आए हुए हैं एंड आई थिंक यू विल रिकॉग्नाइज इट. द फैक्ट इज दैट गॉड्स यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएशन वी हैव बीन इंक्लूडिंग वुमेन इन ऑलमोस्ट एवरी स्कीम एंड दैट इज द एजेंडा ऑफ इंटरनेशनल एमसीएस. And that is the agenda we also follow here. And all the time I am trying my best to show to you the face of the new YMCA.
because with time, in due time, we should change and we should adapt to new changes. I would like to request a person here who in coming years will be in charge of running this YMCA, and he will be helping me in the task of the administration as well as other things. But before I introduce him, on a lighter note, कुछ कहते हैं कि बुरा शुभन होता है, कुछ कहते हैं कैसा शुभन होता है। शील एक रूपी है, किसको देनी थी वो शील? वी लेट यू नो दो शील्स किस किस की होती है, मैडम की है और दूसरी भी कंफर्म कर लेते हैं। खैर एनीवे, ये दिस फंक्शन टुडे इट इज एन इन हाउस इवेंट, हमने इसमें कोई भी बाहर से लोग इन्वाइट नहीं किए, और अगर आप पॉइंट आउट करना चाहें तो प्लीज करें, क्योंकि वी कंसीडर यू एज पार्ट ऑफ आवर फैमिली, वी कंसीडर यू टू बी पार्ट ऑफ आवर सेल्फ। हमने कोई इनविटेशंस नहीं भेजे इसके, कोई कार्ड नहीं छपवाया और कोई इस तरह इवेंट क्रिएट नहीं किया। ऑल द पीपल हु आर स्टैंडिंग हियर, दे जितने भी लोग यहाँ पे इस वक्त मौजूद हैं, दे आर ऑल पार्ट ऑफ आवर YMCA। और इनफैक्ट I have taken the Rebellion to honor not only the nurses and the mothers, but also our honorable teachers. Especially one of the teachers who has been serving the YMCA for the last 50 years. In fact, I became a student in the year 1984, when I had just passed my matriculation. And my father sent me to this class and said that you should learn English and you should learn shorthand there. Unfortunately, I was not a good student. I could not learn shorthand, but I did learn how to respect. I did learn how to sit in the class, how to be an obedient student. And I would welcome him on stage, but just right now, because I have to say some other things as well, I would request him just to stand for just 1 minute. Aaji Naim sir, Naim sir has been on with us for the last 50 years, and the credit for him goes that whenever somebody picks it, जब भी कभी इनके इनका स्टूडेंट कोई जाता है तो पता है, मुझे तो यही पता चला है कि उसका टेस्ट नहीं देते, कहते नहीं सर का स्टूडेंट आ गया, तो डोंट ना आप इनके जो स्टूडेंट्स हैं, जस्ट मोस्ट ऑफ जो लाहौर की कोर्ट्स हैं उनमें जो रीडर्स हैं और जो लोग फॉरन और सेक्रेटरीज कौन से हैं, मिनिस्टर्स के और दूसरे सेक्रेटरीज, उनमें मेजॉरिटी जो है, मैं वसूख के साथ कह सकता हूँ मेजॉरिटी जो है वो नेम सब के स्टूडेंट्स हैं। और इस फंक्शन को ऑर्गेनाइज करने का एक और भी वजह ये थी, मदर्स डे का कल था और नर्सिंग डे भी कल था। नर्सिंग डे की भी वजह भी बताता हूँ, मदर्स डे की सुन लें, अभी कुछ मदर्स कौन सी हैं, दे विल परफॉर्म है, आप एक मदर्स परफॉर्म करें, इससे जरा बंदा जरा सोच में पड़ जाता है। द फैक्ट इज कि YMCA हैज ऑलवेज ट्राइड टू हेल्प द लोअर मिडिल क्लास पीपल, ऑलवेज, इट इज नॉट मेंट फॉर एलीट, ये अमीरों के लिए और उनके लिए नहीं बना, कभी भी नहीं था। तो हम जो स्टूडेंट्स को जिनको हम कैटर करते हैं, they come from lower middle class families, और हम कैसे करते हैं, हम तो आजकल वर्ड यूज हो रहा है स्टाइलिस्ट, पहले उसको ब्यूटिशियन कहते थे, लेकिन what we do is we try to polish them, और वो भी मैं उसके साथ कह सकता हूँ, जितने आपको
लाहौर के टोनी अंदायर के शुमार सलूस मिलेंगे डॉक पे, उसमें जो लोग काम करते हैं या दुबई में चले जाएँ या अगर इंग्लैंड में चले जाएँ, आपको हमारे स्टूडेंट्स मिलेंगे हाथ मियाँ क्या खोलेंगे जो यहाँ से पिटिशन जाए, या जो आजकल स्टाइलिस्ट कहते हैं बहुत सारे स्टाइलिस्ट आपको मिल जाएंगे वो आर ट्रेंड इन YMCA। और YMCA का जो मकसद है वो विषय यही रहा है कि टू हेल्प द स्टूडेंट्स या यूथ जो सी है वो अपने सोल्यूशंस और से खुद ढूंढें सोल्यूशंस। अभी कोविड का टाइम किया बहुत मुश्किल टाइम था, तो हमने बहुत सारे कोर्सेज चलते स्टार्ट किए थे जो कि हेल्प करें, और शायद आपको याद हो हमने यहाँ पर साइबर सिक्योरिटी की वर्कशॉप्स की और मुख्य इश्यूज पे कंप्यूटर रिलेटेड भी करते रहे। अब हमारे लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि हमारे पास इतने अप टू डेट कंप्यूटर्स नहीं थे, लेकिन इसमें कोई वो नहीं है क्योंकि मैं YMCA को जिस तरीके से ये चलता आया है मैं उसी तरह ही चलाना चाहता हूँ चलते। उसका मतलब ये है कि वी आर नॉट गेटिंग एनी फॉरेन एड, YMCA इज इटसेल्फ द बिगेस्ट डोनर आफ्टर द UN, यूनाइटेड नेशंस के बाद दुनिया का सबसे बड़ा डोनर भी है, सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन NGO भी YMCA है। अब आप कहेंगे कि फिर अगर इतनी बड़ी NGO है तो क्यों नहीं करते हैं? आप क्यों नहीं ऐसे करते? Well, I do have some projects in pipeline, लेकिन we are not here for money. और जिस तरह लाहौर YMCA है, इस तरह if you go through the history of YMCA all over the world, you will find out that YMCA has always been run by individuals, dedicated individuals and families. और वही करते रहे हैं। आप ये चाहे अफ्रीका में चेक कर लें, आप एशिया में चेक कर लें, ट्राई टू चेक इट इन अमेरिका, आप उनके नामों से आपको पता चल जाएगा कि क्या इसकी क्या हिस्ट्री है। तो प्लीज डू फाइंड आउट YMCA के 6.5 करोड़ मेंबर्स हैं इंटरनेशनली और 120 मुल्कों में दुनिया के हैं। और सबसे जो इंटरेस्टिंग चीज़ है लास्ट ईयर से बल्कि इस साल we had the first meetings, 3 people including myself we have been enrolled in the international body of YMCA। So aap sirf ye cheez sirf dekhein ki ye inclusion include karna YMCA ko aur YMCA ko include karna ye bhi hamare liye ek honor hai bahut bada, aur and proud to be much kehna chahiye lekin I really feel proud कि ये यंग लड़के और फ्यूचर में एंड जस्ट वेयर एवर दे आर सिटिंग किरण अनिल आई वुड लाइक यू टू शी इज मेंबर ऑफ आवर जेंडर इक्विटी कमेटी एंड प्लस अ नंबर ऑफ अदर कमेटीज शी कैन टेल। एंड रामेश ही इज अ यूथ कोऑर्डिनेटर, ही इज आल्सो सर्विंग ऑन डिफरेंट इंटरनेशनल कमेटीज। आप जरा प्लीज प्लीज शो योर फेस please, these are all young people. Here is Ramesh. So Ramesh, I think was most probably there he is. This is Ramesh. These are all young people, and I believe, I personally believe, the more chance, the more opportunities you give to young people, they will continue to do so. I know of a person who is very old and he is working in an organization. He is very, very old. Thank you so much, Mr. Emmanuel. Worthy bishop of Lower Diocese. Dear board members, and the backbone of the YMCA, Mr. Emmanuel, I am deeply honored and humbled to stand before you today as the newly elected president of
RYMCA Lahore. First and foremost, I want to express my hearty gratitude to each of you for entrusting me with this significant responsibility. Together, let us continue to uphold the values of service and community that define our organization and work, strengthen our community. With your support, I am confident that we will achieve great things. As Mr. Amanal already introduced me, that I had a vast experience of hospitality, I'm going to tell you that I worked for Royal Garden and Hilton Hotel about 8 years, and after that I had joined Mobily, a satellite company. I worked there about 10 years and now I'm working in the Fordham Christian College, and I am also really grateful and thankful to the YMCA board and the General Secretary, our backbone of the YMCA, that they elected me. Thank you so much, and we will see you soon. Thank you. And thank you very much. We will continue with the program. But first of all, I would request Honorable Bishop Sir to come on stage. Bishop Nadeem Kamra, Bishop of Lahore. And first of all, we should honor some people which you want, because I believe some of the best people are here, and I've always been vocal about these things, that earth is easier than me and just the living in the world that I must not remember. Because we were also told that the ocean is not that उसकी आपने बाद में रेफरेंस करते हैं वो करते हैं लेकिन जिंदगी में नहीं करते हैं. और मैं मदर्स को भी इन्हीं को बुलाऊंगा, जो से मदर्स वो हैं जो हमारे ही यहाँ इंस्टीट्यूशंस में यंग गर्ल्स और मदर्स एज वेल वो आर टीचिंग देमसेल्व्स, वो जो कि यहाँ पे पढ़ रही हैं और दे भी ओपनिंग देयर ओन बिजनेसेस, ये जैसे भी होगा उनको भी बुलाते हैं और उनकी कुछ परफॉर्मेंसेस भी हैं वो भी अभी होगी. लेकिन फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले मिस्टर असगर सुलेमान प्लीज ऑन स्टेज. सबसे पहले मैंने असगर सुलेमान साहब को शील्ड पेश करेंगे और आयुष क्लॉक चूँकि डीजीएन साहिबा मैडम तायरा सगीर उनको चोट लग गई, तो वो यहाँ पे हमारी चीफ गेस्ट थी वो नहीं आ सकी, तो उनके भी आप मिस्टर गुलाम नबी जो उनके ऑफिस के ही उनके साथ हैं कलीग हैं वो तशरीफ लाएंगे और उनकी शील्ड उनके भी आप पे वसूल करेंगे. बहुत सारी तालियां. इसके बाद मैं शेख जैद हॉस्पिटल की नर्सिंग कॉलेज की प्रिंसिपल मैडम बुशरा नवाज को दावत दूंगा कि वो स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ और उनको
फूलों का गुलदस्ता पेश करेंगे बिशप ऑफ लाहौर कामरान नदीम साहब और जनरल सेक्रेटरी YMCA मैडम बुशरा नवाज के लिए बहुत सारी तालियां। हमने अपनी नर्सिस को खराज तहसीन पेश करना है क्योंकि उनकी बेशुमार खिदमात हैं इंसानियत के लिए, दुखी इंसानियत के लिए। अब मैं दावत दूंगा मैडम नाइला मकबूल को जो कि गंगाराम कॉलेज ऑफ नर्सिंग से हैं, वो भी तशरीफ़ लाएंगी और हम उनको भी बुके पेश करेंगे। मैडम नाइला मकबूल के लिए बेतहाशा तालियां होनी चाहिए। Thank you so much, YMCA, and I am here on behalf of Madam Zamul Khurshid. Actually, she is busy in Nurse University right now. She sent her greetings to all of you, especially a message for nurses that you are our future. And we hope that you will bring a change in nursing profession through your knowledge, skills and attitude. Happy Nurses Day to all of you. God bless you. Thank you. अब मैं दावत दूंगा मेयो हॉस्पिटल से मजीद बीना है मैडम बीना कि वो प्रिंसिपल मैडम मुश्रा के बिहाफ पे बुके हासिल करें और मेयो हॉस्पिटल के स्टूडेंट्स भी आई हैं उनका भी शुक्रिया उनके तमाम टीचर्स का जो उनके साथ आई हैं। मैं मैडम प्रवीण का भी शुक्रगुजार हूँ जो कि स्पेशली यहाँ पे तशरीफ़ लाई हैं। मैं उनको भी वेलकम करता हूँ कि आज वो हमारे साथ उन्होंने प्रोग्राम में पार्टिसिपेट किया। थैंक यू वेरी मच मैडम जी, बहुत शुक्रिया। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल सर मैया मिया मोहम्मद नईम कम ऑन स्टेज। अपने ऑनरेबल गेस्ट बिशप ऑफ लाहौर नदीम कामरान साहब को शील्ड पेश करेंगे। नाउ आई वुड लाइक टू कॉल प्लीज वेलकम सर अस्कर सुलेमान प्रेसिडेंट ऑफ And before we continue with the program, request the bishop to say a few words. Thank you, Venerable Bhai. It is always honor for me whenever Mr. Sarfraz organized any program, they invite me. मैं समझता हूँ कि YMCA ने दुनिया का या जिंदगी के साथ जो रिलेटेड जितने भी प्रोफेशंस हैं उनमें से किसी को छोड़ा नहीं है। जहाँ मौका मिलता है इंसानियत की खिदमत में और जहाँ खिदमत गुजार लोगों को अप्रिसिएशन का मौका नहीं मिलता है ये ज़रूर अप्रिशिएट करते हैं। और मैं समझता हूँ कि हमें इंफरादी तौर पर या इज्तमाही तौर पर हमें ये इस बात को सीखने की ज़रूरत है कि कभी कभी हम अपने माशरे में जहाँ बहुत ज़्यादा लैकिंग है वहाँ ये भी हम लैक करते हैं कि हम दूसरों को अप्रिशिएट नहीं करते हैं। तो ज़रूर अप्रिशिएट किया करें। और जहाँ तक मदर्स की बात है नर्सिस की बात है तो ये ऐसी खिदमात हैं जिन्हें कभी भी कोई भी शख्स ना तो फरामोश कर सकता है ना भुला सकता है। मदर्स डे के हवाले से अगर हम देखें तो जो हमारी माओ की खिदमात हैं किस तरह से वो हमें जन्म देने से लेकर फिर हमारी परवरिश करती हैं उन सारी खिदमात को देखें
तो मैं समझता हूँ कि मार्वल्स उसका कोई जवाब नहीं है। ठीक है, नर्सिस के हवाले से जब कोई शख्स किसी की केयर नहीं कर सकता तो मैं समझता हूँ उस वक्त नर्सिस हमें याद आती हैं और उस वक्त वही हमारे जख्मों पर या हमारी बीमारी में मददगार होती हैं। थैंक यू बिशप। प्लीज अवर गेस्ट एंड लिविंग प्लीज पुट हैंड टुगेदर फॉर अवर गेस्ट। Excuse me, you know, YMCA organized this kind of programs for you, in fact, now. It does not mean that we have to be here all the time. This is your responsibility as a student, guys, to perform, guys, correct, yeah? So, guys, this morning we have a terrific performance here. We have Ramesh and John and a group. So, guys, please put your hands together for the performance, guys, right? Thank you.
YMCA ki, you saw the young face of YMCA. Now our request, we have here with us Bishop, Honorable Bishop. I have asked Bishop sir to grace us with one photograph. And I would request all of Mr. Asghar Suleiman to come on stage. Shane Bhaji, aap hi aaye. Bhaji, aap hi aaye. Please come on stage.